وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں ہمارے لیے ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ بنا کر کے بھیجا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام ہیں اور ہم سب ان کے مقتدی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطاع ہیں اور ہم ان کے مطیع ہیں. اللہ کے نبی آگے چلنے والے ہیں اور زندگی کے ہر مرحلے میں ہم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنا ہے. صرف زندگی کے چند معاملات میں نہیں بلکہ ہر معاملے میں, صرف نماز میں نہیں بلکہ نماز کے علاوہ بھی زندگی میں جتنی عبادتیں ہیں اس میں ہم کو نبی کے پیچھے چلنا ہے. اور انہی عبادتوں میں ایک عبادت ہے دعا کی عبادت. جیسے ہم نمازوں میں اس بات کی پابندی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہماری نماز نبی کی نماز کے موافق ہو, ویسے دعاؤں میں بھی اس کی پابندی کرنی چاہیے کہ ہماری دعائیں نبی کی دعاؤں کے موافق ہو. یہ بہت ساری بدعتیں جو معاشرے میں ایجاد کر لی گئی ہیں یا بہت ساری چیزیں جو سنت کو ترک کر کے ان کی جگہ اس کو دے دی گئی, اس میں سے یہ بھی ہے. آپ مارکیٹ میں جائیں گے آپ کو طرح طرح کی دعاؤں کی کتابیں ملیں گی, الگ الگ اولیاء کی اور ان کے احزاب ملیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں چھوڑ کر کے ان کی دعائیں جو گڑھی ہوئی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نے ایجاد کر لی ہیں, اس کی ہم کو کیا ضرورت ہے؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہمارے لیے کافی نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ہم کو ہر خیر ہر برکت الحمدللہ مل جاتی ہے. اسی لیے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو پڑھیں اور اللہ کے نبی کی دعاؤں کو سمجھیں, ترجمہ بھی سمجھیں ان کا, اور ان کی معنی کی گہرائی میں جا کر کے ان کو ایک ڈیپ نالج ان کی حاصل کریں. ہاں, تو کل ہم نے الحمدللہ ہدایت کا معنی سمجھا تھا. ہدایت کہتے ہیں رہنمائی کو بھی, اور ہدایت کہتے ہیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق کو بھی. تو میں نے بتایا تھا ہدایت علم کی بھی ہوتی ہے, ہدایت عمل کی بھی ہوتی ہے. اور بندہ جب اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگے تو اللہ تعالیٰ سے علم کی بھی ہدایت مانگے کہ اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا دے, اور اس پر چلنے کی توفیق بھی اللہ رب العالمین سے طلب کرے. تو اللہ مہدنا فی من ہدیت, فی من ہدیت کا معنی بھی میں نے بتا دیا تھا. وعافنا فی من عافیت, اکیلے رہتے ہیں تو آپ پڑھتے ہیں وعافنی فی من عافیت, اور جب لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو امام صاحب پڑھتے ہیں وعافنا فی من عافیت. عافنی فی من عافیت مطلب اللہ تعالیٰ مجھے عافیت عطا فرما, جیسے تو نے اور بہت سارے لوگوں کو عافیت عطا فرمائی ہے مجھے بھی ان میں شامل فرما لے. اور عافنا کا مطلب اللہ ہم کو عافیت عطا فرما. تو جمع کا صیغہ ہے, جب امام سب کے ساتھ ہوتا ہے تو عافنا کہتا ہے ہم کو عافیت عطا فرما, اور ہم اکیلے ہوتے ہیں تو عافنی کہتے ہیں. عافیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سادہ لفظوں میں اگر سمجھیں تو عافیت کا مطلب ہوتا ہے بچ جانا. ہاں, عافیت کا مطلب ہوتا ہے بچ جانا. کس سے بچ جانا؟ جہنم سے بھی بچ جانا, دنیا میں اللہ کی نافرمانی سے بچ جانا, کفر و نفاق سے بچ جانا, انسان کے دین و ایمان کا بھی بچ جانا, دنیا میں اس کی جسم کا بیماریوں سے بچ جانا, اس کی زندگی کا پریشانیوں سے بچ جانا. بچ جانے کا معنی بہت وسیع ہے. عافیت ان تمام معنوں کو شامل ہے. ہاں, محفوظ رہنا, عافیت کا مطلب ہوتا ہے محفوظ رہنا. عافیت عام طور پہ کس کی ضد ہوتی ہے؟ مصیبت کی ضد ہوتی ہے, ہے نا؟ عافیت کے اپوزٹ کیا ہے؟ مصیبت. تو مصیبت دنیا کی بھی ہو سکتی ہے اور آخرت کی بھی ہو سکتی ہے. تو بندہ اللہ تعالیٰ سے جب عافیت مانگ رہا ہوتا ہے تو آخرت کی مصیبت سے بھی عافیت اور دنیا کی مصیبت سے بھی عافیت. اس لیے عافیت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. حضرت عباس نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اللہ کے نبی مجھے بتائیے میں اللہ سے کیا مانگوں. تو حضرت عباس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلی اللہ عافیہ, صلی اللہ علیہ عافیہ, اللہ سے عافیت مانگو. ہاں, پھر دوسرے دن آئے انہوں نے کہا اللہ کے نبی اور بتائیے اللہ سے کیا مانگو.
उन्होंने कहा सलिल्लाह अलआफिया, अल्लाह से आफियत मांगो। आफियत बड़ी वैल्यूबल चीज़ होती है, बहुत कीमती चीज़ होती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बंदा अल्लाह ताला से जो चीज़ यकीन के बाद बंदे को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जो सबसे बड़ी नेमत मिलती है ईमान के बाद, यकीन के बाद, वो क्या है? आफियत की नेमत। ईमान के बाद अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत क्या है? आफियत की नेमत। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लम बहुत कसरत से आफियत के लिए दुआ मांगते थे। हाँ, जैसे अल्लाह के नबी एक दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्व वल आफिया, अल्लाह ताला मैं तुझसे अफ्व यानी माफ़ी मांगता हूँ, वल आफिया और आफियत मांगता हूँ, अफ्व और आफियत अल्लाह ताला तुझसे तलब करता हूँ। नमाज में भी अल्लाह के नबी सल्लम दो सजदों के दरमियान जो दुआ पढ़ते थे उसमें क्या है? लम्मग़फिरली वरहमनी वहदीनी वआफिनी, अल्लाह ताला मुझे आफियत अता फरमा। और बहुत सारी दुआ में अल्लाह के नबी सल्लम आफियत तलब करते थे। तो ये आफियत जब हम अल्लाह से मांगे तो हमारे जहन में क्या होना चाहिए? भाई जैसा मैंने बताया कि बंदा, क्योंकि ईमान वाले बंदे का अल्टीमेट गोल जन्नत हासिल करना है, जहन्नम से बचना है, तो आफियत का तो पहला मतलब है अल्लाह ताला हमको जहन्नम से बचा लेना। हाँ, अल्लाह ताला हमको जहन्नम से बचा लेना। सिर्फ ये नहीं कि हम जन्नत में चले जाएं, भाई जन्नत में चले जाने वाले बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अपने आमाल की सजाओं को चख लेने के बाद उनका अजाब फिर जन्नत में जाएंगे। बंदे को अल्लाह से कहने, अल्लाह ताला मुझको इतना सा भी, मुझको अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम का अजाब नहीं चाहिए। जहन्नम का अजाब छोटा भी हो तो बहुत बड़ा है। तो अल्लाह ताला से आफियत मांगने का मतलब अल्लाह ताला जहन्नम की शक्ल देखने से भी बचा ले, उसकी चिंगारी से भी बचा ले, उसकी भाप से भी बचा ले, उसकी आँच से भी बचा ले, जहन्नम से बिल्कुल बचा ले। हाँ, आफियत का मतलब ये भाई, क्योंकि जहन्नम की हल्की सी चिंगारी, उसकी आँच भी कितनी बड़ी है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जितने भी मुशरिकीन हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानियों में पड़े हुए हैं, कैसे कुरान की आयत है, नफ़हतुम मिन अज़ाबि रब्बिक, अल्लाह के अज़ाब का एक नफ़हा भी अगर इनको आकर के पकड़ ले, हाँ वलई मस्सतहुम नफ़हतुम मिन अज़ाबि रब्बिक, अगर अल्लाह ताला के अज़ाब का एक नफ़हा, नफ़हा कहते हैं हल्की सी चिंगारी या आँच को, तो ये सारी इनकी ऐंठ निकल जाएगी। नफ़ा ही अल्लाह ताला का अजाब इतना बड़ा है। यानी एक बंदा जिसने पूरी ज़िंदगी ऐश व इशरत में गुजारी होगी, उसको एक डुबकी जहन्नम में लगाई जाएगी, निकाला जाएगा, वो भूल जाएगा अपनी ज़िंदगी की ऐश व इशरत। जहन्नम बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। जहन्नम के अजाब को हल्का नहीं समझना चाहिए। बाज़ मरतबा ईमान वाला बंदा वो अजाब की शिद्दत को नहीं समझ पाता है, उसको लगता है ठीक है गुनाह कर लो, थोड़े दिन अजाब में गिरफ्तार हो जाएंगे, क्या होगा, ऐसा भी जहन में आता है बाज़ मरतबा, भी थोड़े दिन के बात है, चख लेंगे अजाब। जैसे यहूद क्या करते थे, लन तमस्सना नारो इल्ला अय्यामन मादूदा, हमको थोड़े दिन के लिए जहन्नम में जाना पड़ेगा तो क्या है, देख लेंगे। भाई अल्लाह का अजाब ऐसा नहीं है कि हम बर्दाश्त कर सकें। ईमान वाला बंदा ज़र्रा बराबर अजाब से भी डरता है अल्लाह ताला के, ज़र्रा बराबर अजाब। हाँ, इसलिए ईमान वाला बंदा क्या दुआ करता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको जहन्नम के अजाब से बचा करके रख, ज़र्रा बराबर, हाँ ज़र्रा बराबर भी जहन्नम का अजाब हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे दूर रख। हाँ, इन अज़ाबहा का न गरामा, क्योंकि जहन्नम का अजाब बहुत बड़ा जुर्माना है, थोड़ा सा भी अजाब हमको नहीं मिले। तो आफियत में सबसे पहले क्या है? जहन्नम से आफियत, अल्लाह जहन्नम से बचाना। क़यामत के दिन जब हिसाब किताब हो, जहन्नम का रुख ना करना पड़े हमको। बल्कि आफियत का एक और आला तरीन माना यह है कि अल्लाह ताला हिसाब किताब से भी बचा ले, जन्नत में ऐसे दाखिल फरमा दे कि हिसाब किताब भी ना देना पड़े, है ना। अल्लाह के कुछ नेक बंदे होंगे जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में डालेगा, उनसे कोई सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। और वो कौन होंगे? बहुत सारे बंदे होंगे, 70,000 के करीब बंदे हदीस में आए हैं, फिर उसमें भी बड़ी तादाद हदीस में आई है। तो अल्लाह ताला की सआदत हो जाए, रहमत हो जाए, तो हम गुनहगार बंदे भी इंशाल्लाह उसमें शामिल हो सकते हैं। तो मांगते हुए अल्लाह ताला से अपने गुनाह नहीं देखना चाहिए, अल्लाह की रहमत देखनी चाहिए। भैया अल्लाह ताला की रहमत, तो इंशाल्लाह हम लोग भी उन खुश नसीब बंदों में शामिल हो सकते हैं ना जिनका हिसाब ही नहीं होगा, बग़ैर हिसाब किताब के जाएंगे। तो ये बहुत ख़तरनाक मरहला होगा अल्लाह के सामने जवाब देना। हाँ, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको हिसाब किताब से बचाना, जहन्नम से बचाना। अब वहाँ जहन्नम से बचने के लिए दुनिया में जिन चीज़ों से बचना चाहिए अल्लाह उससे भी बचा करके रखे। सबसे पहले तो कुफ्र से अल्लाह ताला बचाए। इर्तिदाद की फितने ऐसे फैल रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना क़यामत का ज़माना करीब आएगा
फितने बढ़ते जाएंगे और ये फितने बंदे के ईमान पर हमला करेंगे, उसके अकीदे पे हमला करेंगे, हत्ता की सूरत हाल ही हो जाएगी। युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरन। युस्बिहुर रजुलु मुमिनन, सुबह के वक्त बंदा ईमान वाले होगा, शाम तक काफिर हो जाएगा। शाम को मोमिन होगा, सुबह तक काफिर हो जाएगा। ऐसी फितनों के दौर में सबसे बड़ी फिक्र एक ईमान वाले बंदी की क्या होनी चाहिए? मेरा ईमान महफूज रहे। तो बंदा जब कहता है आफीना, अल्लाह ताला मुझे आफियत अता फरमा, तो आफियत से उसकी एक मुराद क्या होती है? अल्लाह ताला मेरे ईमान को सलामत रख, मेरा ईमान बचा करके रख। हाँ, बंदा जब कहता है अल्लाह इन्नी अस्अलुकल अफ्व वल आफिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको आफियत अता फरमा, तो पहली आफियत कौन सी होती है? मेरे दीन की आफियत। इसलिए अल्लाह के नबी जो वो दुआ पढ़ते थे ना सुबह शाम, अल्लाह के नबी दुआ पढ़ते थे अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्व वल आफिया फी दीनी व दुनियाया, मेरे दीन में भी आफियत अता फरमा, मेरी दुनिया में भी आफियत अता फरमा। हाँ, तो दीन में आफियत सबसे पहले, क्योंकि दीन हमारी प्रायोरिटी है, दीन हमारी तरजीह है। तो पहला यह है कि अल्लाह ताला मेरे दीन को मुसीबत में मत मुबतला करना। अभी सुबह के दर्स में मैंने बताया ना कि एक मुसीबत दीन की होती है, एक दुनिया की होती है, और दीन की मुसीबत दुनिया की मुसीबत से बड़ी होती है। दीन की मुसीबत क्या है? बंदा कुफ्र का शिकार हो जाए, बुत परस्ती। यानी हिंदुस्तान में इस वक्त आने वाले फितनों में सबसे बड़ा फितना बुत परस्ती का फितना है। बुत परस्ती को जितना ग्लोरीफाई किया जा रहा है, एक पूरी हमारी मीडिया मिलकर के और मुख्तलिफ किस्म के जो मीडिया के हथियार हैं वो सब मिलकर के बुत परस्ती को बहुत ग्लोरीफाई कर रहे हैं। हाँ, बड़ी बड़ी दाढ़ियों वाले हम देख रहे हैं कि मंदिरों की इनॉग्रेशन में जा रहे हैं। हाँ, तो ऐसे में इस बात से बहुत डरना चाहिए कि कहीं इस बुत परस्ती के फितने को, ये बुत परस्ती का फितना कहीं आकर के हमारे ईमान को ना खराब कर दे। भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम मुवहीद है, तो मुवहीद को सबसे ज्यादा डर किस बात का होना चाहिए? शिर्क का ना। तौहीद क्योंकि हमारी सबसे बड़ी दौलत है, तो जो चीज सबसे कीमती होती है उसके छिन जाने का खौफ भी तो सबसे ज्यादा होना चाहिए। ऐसे भरोसा करके तो नहीं बैठ सकते हम। भाई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, हाँ, पर अल्लाह से क्या दुआ कर रहे हैं? वजनुबनी व बनिया अन्ना बुदल असनाम, अल्लाह मुझको और मेरे बच्चों को बचा करके रखना कि वो बुतों की पूजा ना करने लग जाएं। हाँ, डर लगा रहना चाहिए और हिंदुस्तान के इस माहौल में और ज्यादा हमको डरना चाहिए। तो अल्लाह ताला हमारे ईमान को कुफ्र से आफियत अता फरमा, हमारी जो इत्तेबा का जज्बा है उसको बिदतों से आफियत अता फरमा। अल्लाह ताला शिर्क से बचा, कुफ्र से बचा। इल्हाद का फितना बहुत बड़ा फितना है, अल्लाह ताला उससे महफूज रख। सबसे पहली आफियत दीन की आफियत, फिर अल्लाह ताला दुनिया में भी आफियत अता फरमा, जिस्म को आफियत अता फरमा दे कि मर्ज ना हो, माल को आफियत फरमा दे कि वो तबाह ना हो, औलाद की आफियत ये है कि वो नाफरमान ना निकल जाए, है ना। हर चीज में, हर मुसीबत से आफियत। तो अल्लाह के नबी की दुआ में भी होता था वल्ला मैं असलुकल अफ्व वल आफिया फी दीनी व दुनियाया व अहली व माली, अल्लाह ताला मेरे अहल को भी आफियत अता फरमा, मेरे माल को भी आफियत अता फरमा। हर तरह की आफियत, आफियत बहुत बड़ी चीज है। इसलिए तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ईमान के बाद, यकीन के बाद सबसे कीमती चीज जो अल्लाह फरमाता है वो क्या है? आफियत। ये अलग बात है कि बाज मरतबा, क्योंकि आफियत मुसीबत के नहीं होने का नाम है, तो बाज मरतबा हमको आफियत की कदर समझ में नहीं आती है, क्योंकि भाई मुसीबत आने के बाद उसकी खतरनाकी समझ में आती है ना। तो बंदा मुसीबत का शिकार नहीं होता तो उसको आफियत की कदर समझ में नहीं आती है। इसलिए बंदे को मैं कभी कभी इसलिए बोलता हूँ, खासतौर पे रमज़ान में आप अस्पताल में जाएं, खासतौर पे सरकारी अस्पताल में, हाँ, या किसी कैंसर के अस्पताल में, या किसी बड़े सरकारी अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में जाएं, वहाँ मुसीबत ज़्यादा लोगों को देखें, तब आपको आफियत की कदर समझ में आएगी। हाँ, हम क्योंकि मुसीबत जब तक नहीं आती हमको नहीं पता होता मुसीबत की खतरनाकी क्या होती है, मुसीबत ज़्यादा लोगों को देखें। हाँ, रमज़ान में मैं इसलिए खास तौर पे कहता हूँ, रमज़ान में अस्पताल जाने का दो फायदा है। पहला तो ये कि आफियत की कदर समझ में आ जाती है, दूसरी बात आपको आपकी ज़कात के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक रमज़ान के महीने में अस्पतालों में मिलेंगे, खास तौर पे सरकारी अस्पतालों में। रमज़ान के महीने में अस्पताल विजिट करें, करेंगे इंशाल्लाह, दो फायदा होगा उसका। पहला क्या है, आप जब मुसीबत ज़्यादा लोगों को देखते हैं ना, आपको पता चलता है अल्लाह ताला ने आपको कितनी आफियत में रखा है। हाँ, किसी किडनी के मरीज को देख रहे हैं, डायलिसिस करा रहा है, किसी को कैंसर हो गया है, जिंदगी के दिन गिन रहा है, घर वाले परेशान हैं,
किसी का बच्चा आईसीयू में एडमिट है, हाँ, कोई हार्ट की बीमारी लेकर के आया है, ऑपरेशन होने वाला है, और सरकारी अस्पतालों में जब आप जाते तो आप देखते हैं मर्ज तो एक मसला है ही है, मर्ज के साथ उस पर आने वाला खर्च, गरीब आदमी मर्ज से ज्यादा उसके खर्च से परेशान रहता है। गरीब आदमी को आप बीमारी की इत्तला देना, उसको ये टेंशन नहीं होता कि बीमारी नुकसान क्या पहुंचाएगी, उसको ये टेंशन हो जाता है कि इस मर्ज में पैसा कितना जाएगा, डॉक्टर से पहले पूछता है खर्च का, इलाज का कितना खर्च आएगा। हाँ, मानी एक आदमी की बेबसी ये देखिए कि कैंसर का शिकार हो गया, बच्चियां थी शादी के लायक, जो पैसा जमा करके रखा था जहेज में देने का सब खर्चा हो गया, आखिरी वक्त में बेचारा रो रहा है कि इससे पहले ही मर गया होता तो अच्छा होता, जो शादी का पैसा जमा किया था वो भी खर्च हो गया और इलाज भी नहीं हो पाया। हाँ, मैंने उसको मरने से ज़्यादा ये टेंशन है कि पैसा खर्च हो गया। आप जब अस्पताल जाते हैं ना, आपको समझ में आता है अल्लाह ने आपको कितनी आफियत में रखा है। हाँ, दुनिया में कितने लोग कितना परेशान है, जिन परेशानियों से अल्लाह ने आपको बचा करके रखा है। इसलिए मुसीबत ज़्यादा आदमी को देख करके अल्लाह के नबी क्या दुआ पढ़ते थे, कौन सा जिक्र करते थे, मुसीबत ज्यादा कोई हो तो उसको देख करके क्या पढ़ना चाहिए, किसी को भी नहीं पता है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मब्तला कभी व फद्दलनी अला कसीरिम मिम्मन खलक तफजीला। अल्लाह के नबी किसी मुसीबत ज्यादा को देखते तो पढ़ते, उसको डायरेक्ट नहीं सुनाया जाए, हाँ दिल में पढ़ा जाए कि सारी तारीफ अल्लाह के लिए है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी, जिसने मुझे आफियत अता फरमाई, मिम मब्तला कभी उस मुसीबत से जिस मुसीबत में अल्लाह ने तुमको मुब्तला किया हुआ है। हाँ, वफद्दलनी अला कसीरिम मिम्मन खलक तफजीला, और अल्लाह ताला ने अपनी बहुत सारी मखलूकात में मुझको फजीलत अता फरमाई, अल्लाह ने बहुत कुछ ऐसी इनायतें मुझ पर की हैं, ऐसी करम फरमाइयाँ मुझ पर की हैं जो अल्लाह ने अपने बहुत सारे बंदों पर नहीं की। पहला फ़ायदा क्या होता है कि आपको आफियत की कदर समझ में आती है जब आप मुसीबत ज़्यादा लोगों को देखते हैं, और मुसीबत ज़्यादा लोग सबसे ज़्यादा आपको अस्पताल में मिलेंगे। दूसरा फ़ायदा क्या होता है कि रमज़ान के महीने में आपको अपनी ज़कात देनी है तो आपको आपकी ज़कात के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कहाँ मिलेंगे, अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में। हमारे आमतौर पर सरकारी अस्पताल में अमीर आदमी नहीं जाता, गरीब आदमी जाता है, या अगर अमीर आदमी भी जाता है तो जो बड़ी बीमारियाँ होती हैं वो तो हमारे यहाँ कहते हैं ना कि हमारे यहाँ हर मिडिल क्लास कलाश होने से तक के बस एक मेडिकल बिल के फासले पर है, एक मेडिकल बिल हर मिडिल क्लास को कलाश बनाने के लिए काफ़ी है। वहाँ आपको ऐसे लोग मिलेंगे, कोई किडनी का बीमार है, किसी के दिमाग में ट्यूमर हो गया है, कोई कैंसर से जूझ रहा है, किसी का हार्ट का प्रॉब्लम हो गया है, वो बेचारा अपनी, वो मिडिल क्लास है, लोअर क्लास है, इतना पैसा कमा लेता था कि अपने घर की ज़रूरतें पूरी कर ले, लेकिन अब इलाज का पैसा उसके पास नहीं बचा है। वल्लाही आपकी ज़कात के पहले मुस्तहिक वो लोग हैं, पहले मुस्तहिक वो लोग हैं। मुसलमान की जान बचाने से ज़्यादा कीमती कोई चीज़ है ही नहीं। मन अहया फ़कान नमा अहिया नास जमी, अल्लाह ने फरमाया जिसने एक इंसान की जान बचाई होया कि सारे इंसानों की जान बचा ली, उस एक इंसान को जिंदगी देना सारे इंसानों को जिंदगी देना है। तो आफियत जब हम कहें आफिना फी मन आफेत, अल्लाह ताला जैसे तूने दुनिया के सारे बंदों को आफियत दी है अल्लाह मुझे भी आफियत दे दे, तो इसमें क्या होना चाहिए कि पहले तो अल्लाह ताला हमारे दीन को आफियत अता फरमा, हमारी ईमान को आफियत अता फरमा, हमारी आखिरत को अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसीबतों से बचा ले, क़यामत के दिन जो हौलनाकियाँ हैं अल्लाह ताला उससे महफूज रख, जो अजाब है कब्र का, हश्र का, क़यामत का, अल्लाह उससे आफियत अता फरमा, पहले आफियत ही होनी चाहिए, फिर अल्लाह ताला दुनिया में भी हमको किसी मुसीबत में नहीं मुब्तला करना। ठीक है, मुसीबत में बाज़ मरतबा जब बंदा पढ़ता है तो उसका अजर बढ़ता है, पर बंदे को मुसीबत मांगना नहीं चाहिए। हाँ, यानी ठीक है कि मुसीबत का, मुसीबत पर सब्र करने वालों का अजर बहुत बड़ा है, तो क्या हमको ये दुआ करनी चाहिए अल्लाह मुझको मुसीबत में डाल और मुझको सब्र की तौफीक अता फरमा उसमें, ये दुआ करनी चाहिए? नहीं। सलफ़ का करते थे ना, इन आफ़ानी फ़अशकुरा, अल्लाह ताला मुझे आफियत में रखे और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करते रहूं, ये मुझे कबूल है, बेहतर है मेरे लिए, मेरी चाहत है, बनिस्बत इसके कि अल्लाह मुझे किसी मुसीबत में मुब्तला कर दे, फअस्बिरा और मुझे सब्र करना पड़े। तो अल्लाह ताला मैं तेरा बड़ा कमज़ोर बंदा हूँ, मैं नहीं जानता सब्र की कुव्वत मेरे अंदर है कि नहीं, तेरी दीवी आजमाइशों में कामयाब हो सकूँगा कि नहीं, तो अल्लाह ताला आफियत दे, मैं शुक्र करूँगा इंशाल्लाह। हाँ, मुसीबत से बचा कि सब्र की नौबत ही ना आए, आफियत दे मैं शुक्र करता रहूँगा इंशाल्लाह। तो ये आफियत के माना की गहराई है। तो दुआए कुनूत में भी, आम दुआओं में भी, अपनी ज़बान में जब दुआ मांगे तो अल्लाह से क्या मांगना है, पहली चीज़ हिदायत,
और दूसरी चीज़ आफियत। तीसरा कलमा है व तवल्लना फ़ीमन तवल्लत, कल इंशाल्लाह ताला उसका माना देखेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आखिर दुआ बिलाल। मस्जिद इबादुर्रहमान के प्लेटफार्म से होने वाली दावत व तबलीग के मिशन को आगे बढ़ाने में हमारा भरपूर साथ दें। इल्म व अमल से नाता जोड़ने के लिए अहले इल्म से जुड़ें। मस्जिद इबादुर्रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। फ़जज़ाकुमुल्लाहु।